Hello children, this is my first video as a teacher. I must say that you might have never heard such explanation before, as I am going to explain the poem The Rock and the Sea of Class 8 Gulmohar Reader through the poem only that I have composed in Hindi. So let's get started. The poem is composed by a renowned American poetess and novelist named Charlotte Perkins Gilman. She is remembered for standing up for women's rights. Actually, the poem starts with the dialogues of Rock, and here at the starting, through two stanzas, we will come to know how the solid unmoving rock asserts its power over the sea. In the first stanza, the rock says, सुन रे सिंधु तू निरा अभिमानी. सुन रे सिंधु तू निरा अभिमानी. Presumptuous means अभिमानी, impertinent or audacious. Okay. सुन रे सिंधु तू निरा अभिमानी, मैं हूँ चट्टान, रार तुझसे है ठानी. रार तुझसे है ठानी. I am set to encounter thee. Okay. क्रोधित हो या तू करे शोर, चाहे शांत लहरे ना करे हिलोर. मैं हूँ चट्टान, मैंने तुझे बांधने की है ठानी. सुन रे सिंधु तू निरा अभिमानी. सुन रे सिंधु तू निरा अभिमानी. Now in the next stanza, how the rock is boasting of himself. मैं स्थिर किंतु तू छल से भरा, माना कि तू श्वेत जल से भरा. स्वर्णिम चमक विथ गोल्डन ग्लिटर. स्वर्णिम चमक व रजत, रजत मीन्स रजत सा भान, नीलाभ हृदय ओढ़ा तूने हरा परिधान. परिधान का अर्थ वस्त्र. जो हरे पौधे होते हैं आसपास, उन्हें हरा परिधान का रूप दिया है. चाहे थप थप कर लो तुम मेरे कपोल. कपोल चीक्स. चाहे थप थप कर लो तुम मेरे कपोल, अपने नन्हे नन्हे कर से. चाहे छप छप कर मेरे पग को, भर दो तुम चमकीले कड़ से. चमकीले कड़ अर्थात डायमंड सैंड्स. ओके. मैं कति भी जरा भी, मैं कति भी नहीं डिगने वाला तुम्हारे बालपन के हठीले छल से. मैं हूँ चट्टान, मैंने तुझे बांधने की है ठानी. सुन रे सिंधु तू निरा अभिमानी. सुन रे सिंधु तू निरा अभिमानी. Now in the remaining last two stanzas, you will come to know how the mighty sea retorts the rock by asserting his profundity and power. So let's go ahead. मैं हूँ जलनिधि. जलनिधि सी, समुद्र. मैं हूँ जलनिधि अगाध, बहता जल मुझ में आबाद. और धरा मेरे हाथों के बल, मानो हाथों में कोई पकड़े हो फल. As one holds an apple in his hand. और धरा मेरे हाथों के बल, मानो हाथों में कोई पकड़े हो फल. मैं मेरी खुली आँखों से रक्षित अवनी. अवनी धरा धरती. अवनी रहती सदा सुरक्षित. मैंने स्वयं आँखों से देखा, डूबते उठते महाद्वीपों की महारेखा. वॉचिंग द कॉन्टिनेंट्स सिंक एंड राइज. डूबते उठते महाद्वीपों की महारेखा. जन्मे मुझसे ही अनगिनत शिखर. शिखर माउंटेन्स. अंततः टूटकर क्रम्बल. अंततः टूटकर जो मुझ में जाते हैं बिखर. देख धरा भी बालसी असहाय, द अर्थ इज हेल्पलेस चाइल्ड टू मी. देख धरा भी बालसी असहाय, मैं हूँ सिंधु विशालकाय. मैं हूँ सिंधु विशालकाय. Now in the concluding stanza, the poetess describes the constant change in nature. The earth is constantly reshaping itself. The sea proceeds and recedes just as the land. The last stanza is testimony that nothing is permanent or constant in nature. Now the sea says, मैं हूँ जलनिधि अगाध,
धरा डोलती हो मुझसे बाध्य, मेरी बेपरवाह चपल लहरों को छूकर, मेरी बेपरवाह चपल लहरों को छूकर, कुंभकार, कुंभकार दैट पॉटर्स क्ले, हियर कुंभकार पॉटर्स, ओके, कुंभकार की माटी बन जाता तू काला पत्थर, ग्रेनाइट, काला पत्थर ग्रेनाइट। कभी तू गगन चुंबी मीनार, डूब जाता गहन गुफा के अंदर, धरा पर टिका लौह समान तेरा भार, सह नहीं पाता मेरी लहरों का प्रहार। चूर चूर हो कंकड़, चूर चूर हो कंकड़, तू बन जाता रेत का ढेर, चक्र समय का देख जरा तू, अभी भी नहीं हुई है देर। कल तक था तू एक चट्टान, कल तक था तू एक चट्टान, बन गया आज खेल का मैदान। एंड बीच ग्रास प्लोएथ एंड चिल्ड्रन प्ले, बन गया आज तू खेल का मैदान। लहराता इतराता बस तू ओछा तिनका, मेरे लिए तू बस खेल है छिन्न का, मेरे लिए तू बस खेल है छिन्न का। मैं हूँ जलनिधि अगाध, मैं हूँ जलनिधि अगाध, बहता जल मुझ में आबाद, मैं बहता जल मुझ में आबाद। The summary of the poem is The Rock and the Sea is a poem about the power of nature, its purpose and how we relate to it. The rock and the sea are opposing forces of nature, both unyielding, and yet each has an equally important role to play in maintaining the fine balance in nature. Here I have given some difficult words of the poem and their meanings. Thanks for watching, children. Wait for my next video.